सब्सक्राइब करें सिटी न्यूज पलामू व बेल आइकॉन दबाकर पाएं परमंडल की ताजा खबरें सबसे पहले सबसे आगे। पाकी प्रखंड अंतर्गत पकरिया गांव के ग्रामीणों ने शुक्रवार को वर्षों से खराब पड़े रोड श्रमदान से मरम्मत की। ग्रामीणों का नेतृत्व झामुमो केंद्रीय सचिव पूर्व प्रत्याशी पाकी विधानसभा डॉक्टर शशि भूषण मेहता ने किया। मौके पर ग्रामीणों ने कहा कि 1 किलोमीटर दूरी तक बनाए गए सड़क की हालत बिल्कुल नरकीय बन चुका था। ग्रामीणों ने बताया कि सड़क निर्माण के लिए विधायक, प्रशासन, मुखिया से कई बार गुहार लगाया, लेकिन किसी ने सुधि तक नहीं दी। मौके पर झामुमो केंद्रीय सचिव डॉक्टर शशि भूषण मेहता ने कहा कि यह गांव राजनीतिक द्वेष के कारण पिछड़ा है, क्योंकि यहां गरीब अल्पसंख्यक वर्ग के लोग मुख्यतः रहते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे गांव में विधायक को शर्म से मुंह नहीं दिखाना चाहिए। कहा कि समय परिवर्तन की ओर है एवं क्षेत्र का विकास के लिए ठेकेदार नहीं चौकीदार चुने। सड़क मरम्मती में सहयोग देने वालों में अरमान आलम, बबलू आलम समेत सैकड़ों की संख्या में ग्रामीण मौजूद थे। सड़क की दयनीय स्थिति थी। आज 15-20 साल से सड़क का निर्माण नहीं हुआ था। ये हम लोग श्रमदान से, गांव के सहयोग से, हम लोग के सहयोग से ये सड़क को बनवाया गया है और यहाँ के लोग काफ़ी खुश हैं। लगभग मुखिया से लेकर विधायक का कम से कम 20 वर्ष हम लोग दौड़ रहे थे, अब तक किसी तरह कोई विकास नहीं हुआ। लास्ट में हम लोग इनके पास गए और आकर तुरंत हम लोग को रोड बनवाई और जो अच्छा रोड बन गया हम लोग चलने के लिए।